बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम फ्रेंड खैरियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे दोस्त, आज हमारे पास ये हमारे भाई आए हुए हैं, ये कोहाट से आए हैं। इन्होंने हमसे बछड़े लिए हैं, यानी बन्नू से आए हैं। इन्होंने हमसे बछड़े लिए हैं, तकरीबन 17 बछड़े लिए हैं। बछड़े भी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ वीडियो में। तो इसके साथ ये भाई जो एक दूसरा भी आया है, गोल नवाज़ भाई आया है, इससे भी बात करेंगे। और भाई से, भाई आपका नाम क्या बताया आपने? अज़ीज़ुर रहमान भाई का नाम है। और इनसे पूछते हैं कि ये किस जगह पे आए हैं, इनको क्या ज़रूरत थी और वो अपनी मर्ज़ी की चीज़ मिली है। और दूसरी बात यह है कि इनको रेट कैसे मिले हैं, पूरी तफसील से मैं इनकी 2 मिनट की वीडियो दिखा रहा हूँ आपको। जो मेरे दोस्त यहाँ आना चाहते हैं, लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ। बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान, मेन स्टॉप है हमारा जामपुर रोड, चुंगी नंबर 5 पे। आप यहाँ आ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मार्केट में फार्म और भी हैं। जब बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आप आएंगे तो आपको किसी और फार्म पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी तारीफ़ खुद नहीं करते, यहाँ आके आप खुद देखेंगे। बाकी चाहे माल जहाँ से भी ख़रीदें, लेकिन इंशाअल्लाह आपको यहाँ आके ऐसा लगेगा कि किसी बंदे से आप मिले हो। रेट तो होते रहते हैं, माल भी जहाँ नसीब से होता है वहाँ मिलता है। तो जो भी मेरा भाई यहाँ आना चाहे तो लोकेशन मैंने अपनी आपको बता दी है, लेकिन रब्ता नंबर जो है मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। इन नंबरों पे आप हमें कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। भाई से ज़रा मैं तफसीली बात करवाता हूँ, ये आपको ख़ुद बताएँगे। 2 से 3 दिन हो गए ये मेरे पास हैं इधर, तो ये ख़ुद बताएँगे कि कैसा माल इनको मिला है, तो इनकी मनपसंद का माल मिला है, अच्छा माल मिला है, ये ख़ुद बताएँगे। अरे भाई हैं, अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत तो सेहत ठीक है? अच्छा भाईजान, आपका नाम क्या है? अज़ीज़ुर रहमान। अज़ीज़ुर रहमान। भाईजान आप कहाँ से आए हैं? हम वैसे ताल्लुक़ वज़ीरिस्तान से रखता हूँ, लेकिन अभी बन्नू में रहता हूँ। और जो माल लिया ये भी हम बन्नू में लेके जाता है जी। और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त माल मिला। जो हम लोग का दिल का माल था वो सब हमको मिला, बहुत मुनासिब रेट से मिला। और ये लोग हम लोग का बहुत इज़्ज़त किया, सही बहुत बात है, एहतराम किया, बहुत मेहमान नवाजी किया जी। और जो लोग जो भी चाहिए जी, बछड़ा चाहिए या बकरा चाहिए जी, तो यही फार्म में बिस्मिल्लाह गोट फार्म में जी। और अच्छा मेरे भाई, आपके जो अपने पठान हैं उनको कोई आप पश्तो में मैसेज दें कि वो डेरा गादी खान किस फार्म पे आए हैं? आप बताएं, आप पश्तो में बताएं अपने पठान भाइयों को। बिल्कुल ज़बरदस्त पसंद नमूना उसकी गोड़ी जनावर गोड़ी का ना मेरे गोड़ी आर नमूना शायद का सब मुनासिब रेट बने 10 सारी सरा मिला भी सही पर मिश्रा सही मेहनत कर डेढ़ मशक्क़त सब को डेढ़ तकलीफ सरा वो केर कली पकली सरा वो गजर मसाला अलादा दई जातो के मीठे डेरी जातो वो पर मिश्रा सही सही सवान को सही रेट बंदे वो खस्ता जज़ाकल्लाह। ठीक है। अच्छा भाईजान, वो भी आपको पसंद की जानवर मिले हैं और मुनासिब रेट पे मिले हैं ना? बिल्कुल ज़बरदस्त मुनासिब रेट पे मिला। अच्छा, आप यहाँ 3 दिन से हो या 2 दिन? 3 से 3 दिन से, ये 2 दिन से, आज तीसरा दिन आज है। अच्छा, आपको जो है ना कोई टेंशन परेशानी नहीं हुई? अल्हम्दुलिल्लाह कोई टेंशन परेशानी। अच्छा मेरे भाई, बहुत मेहरबानी आपकी। तो आपने अच्छी अच्छी बातें की हैं, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। और भाई से भी बात कराते हैं, ये भी आपके साथ आए थे भाई, गोल नवाज भाई। अस्सलाम वालेकुम भैया। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत से ठीक है? थोड़ा सा ज़ोर से, ठीक है ना? अच्छा भाईजान आपका नाम क्या है? नवाज़ खान। नवाज़ खान। अच्छा भाईजान आप कहाँ से आए हो? बन्नू से। बन्नू से आए हैं। अच्छा भाईजान यहाँ किस फार्म पे आए हैं आप? बिस्मिल्लाह गोट फार्म। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आए हो। तो यहाँ से आपने क्या ख़रीदा है? बछड़ा ख़रीदा है जी। अच्छा बछड़ा मिला है माशाल्लाह, मुनासिब रेट का मिला है। हाँ, बिल्कुल। अच्छा वो तो सही बात है सर। ये है कि आप उधर सेल करेंगे इंशाल्लाह। आपने कितना ख़रीदे हैं यहाँ से बकरे बछड़े? ये 17 बछड़े ख़रीदे हैं ना आपने? अच्छा माशाल्लाह, मिले भी सही हैं। और अच्छा एक मैसेज दो कि दोस्त जो आपके खैबर पख्तूनख्वा के डेरा गादी खान में आते हैं ना, उनको जो सही फार्म है वो बताएं, वो वहाँ से ख़रीदें। बिस्मिल्लाह गोट फार्म से अच्छा फार्म भी नहीं है, सही है। हमको 3 दिन इधर गुजारा है, बहुत सही है हम लोग को। सही है। तो यानी कि आपको कोई टेंशन परेशानी हुई हो तो वो भी बता सकते हैं आप? कुछ भी नहीं है, ऐसा अपना घर में समझा। बहुत मेहरबानी। अच्छा भईजान, एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ, क्या मेरे पास और भी जानवर हैं या बस यही थे? नहीं, बकरी भी है, दुम्बा भी है जी।
सब कुछ इधर मिलता है। बहुत मेहरबानी मेरे भाई, बहुत मेहरबानी। कोई दोस्त किसी को कोई मैसेज देना चाहे भाई आप अगर? सब भाइयों को ये मैसेज है कि अगर आप कोई बछड़ा चाहिए या बकरा चाहिए जी तो यही बिस्मिल्लाह गोट फार्म में जी विजिट करो, इधर आए हैं। जी इधर। बहुत मेहरबानी, जज़ाकल्लाह मेरे भाई, बहुत मेहरबानी। ये दो बत हैं। Banyak kata kali dulu, bay. वीडियो है क्या है? Ha. मेरे जी